तो जी भाई ये ले लिए हमने 60 अंडे। अंडा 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 अंडा। ये थोड़ा अंडे को नजाका तो थोड़ा स्टाइल से फोड़ा है, ऑडियंस को भी लगना चाहिए कि स्टाइल से बना रहा है। अब इसमें थोड़ा सा हमने डाल दिया भाई तेल। ये थोड़ी वीडियो में कम तेल डाला, वैसे थोड़ा ज़्यादा ही तेल डाला है हमने। और उस अंडों को तो फेंट कर थोड़ा तेल में डाल देंगे। अरे क्या तैर रहे हैं अंडे, मछली की माफिक तैर रहे हैं हमारे अंडे। यह है डाल दिए मैंने पूरे 60 के 60 अंडे इसमें उड़ेल दिए कढ़ाई में और डुबकी लगा रहे हैं। और अंडे अंडे और डालते जाओ भाई, अंडे डालते ही जाओ डालते ही जाओ। अब इस थोड़ा सा नजाकत स्टाइलिश वे में थोड़ा प्याज डालेंगे। ये वैसे नॉर्मल वे में डाल सकते थे हम, तो स्टाइल बनाने अलग रहना चाहिए, ऑडियंस को भी लगना चाहिए भाई क्या स्टाइलिश बंदा भाई। ये सॉल्ट भी है ना, ज़्यादा हो गया ना, तो ठीक है यार चलो। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, ठीक है। ये देखो हमने सॉल्ट डाला थोड़ा सा। अब इसको करेंगे हम थोड़ा सा सॉटे। अरे सॉटे मतलब ये थोड़ा सा हिलाना है थोड़ा सा आस पास से साइड से, ताकि ये चिपके ना। और थोड़ा हाई फ्लेम में पकाएंगे ताकि ये चिपके ना, और साइड से थोड़ा कंटिन्यूसली हिलाते रहेंगे। देख रहे हैं आप। अरे नहीं, अरे अंडों बनाने को भी ना नज़ाकत होनी चाहिए भाई, नज़ाकत से बनाएंगे। ये हो गया हमारा तैयार अंडा फाइनल। उसको करते रहेंगे सॉटे हाई फ्लेम में, लास्ट में इस तरह की शेप ले लेगा वो। ऐसे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, पकाओगे तो बन जाएगा, आपसे भी बन जाएगा जरूर। अब ये हो गया हमारा। अब ठीक है, ये होने के बाद हम आपके दूसरे स्टेप में ले जाएंगे, जिसमें मैं बताऊंगा आपको कि किस चीज़ में डाले ये हमने आपको ये हमारे अंडे। उससे पहले मैं दिखा दूँ आपको मैदा कैसा होता है। ये वही होता है मैदा, वाइट कलर का, इसे गूंदना होता है ऐसे। मैदा तो पता ही होगा आप लोगों को, फिर भी दिखा देता हूँ। अब ये हमारा प्याज, इसमें जैसे अदरक डाले हमने, प्याज मिर्च अदरक, इसके अंदर जाएंगे हमारे अंडे, ठीक है। ये हो गया मसाले का रेडी। अब ये मेरी स्पीड देखिए, ये मैंने मसाले में डाले अंडे, देखिए स्पीड देख रहे हैं आप मेरी। और इससे मतलब क्या ही बोलूँ यार, अपनी क्या ही तारीफ़ करी यार। ऐसी स्पीड भाई किसी देखिए, किसी की स्पीड देखिए भाई ऐसी। ये स्पीड देखो, 2 ये थिंक भाई आग झपकते ही तीन मोमो भरते, मतलब आग झपकते नहीं मेरी स्पीड भी भरती है मैंने। ये देखो, ये नहीं आया है भर गए। ये होगा हमारा फाइनल मोमो रेडी। ये रख दिया मैंने बर्तन में, उसको रख देंगे स्टीमर में। स्टीमर में अच्छी तरह से। अब स्टीमर लेके के बाद मोमो निकले हमारे। ये तिल की चटनी, ये टमाटर की चटनी है भाई। ये मोमो देख रहे हैं भाई, अंदर से दिख रहे हैं अलग से जूसी मोमो। मेरे तो पानी आ गया वापस। अब इस मोमो को खाते हुए दिखाऊंगा तो एंटरटेनिंग वे में, तो सॉन्ग भी डालता हूँ इसमें, सुनिए फिर। चाउमीन मोमोज खाएंगे, नेपाल में बस जाएंगे। अब ठीक है।